हेलो फ्रेंड्स, कुमार किचन में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं एक न्यू रेसिपी भिंडी मसाला। तो उसके लिए फ्रेंड्स हमने भिंडी ली है, बिल्कुल ताज़ा भिंडी हमने ली है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए हमने ताज़ा भिंडी चुनी है। इसको अच्छे से मैंने धोकर साफ़ कर लिया है। उसके बाद मैंने इसके अंदर एक बड़ा साइज़ का प्याज लिया, उसको भी मैंने कट कर लिया है साफ़ करके। 2-3 मैंने हरी मिर्ची ली, उसको मैंने कट कर लिया है। उसके बाद मैंने कुछ हरी धनिया पत्तियाँ ली उसके अंदर ऐड करने के लिए। उसके बाद मैंने सूखा मसाला लिया है, धनिया पाउडर, रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार एंड जीरा। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो भिंडी मसाला। फ्रेंड्स, उसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना है। सबसे पहले फ्रेंड्स हम गैस का फ्लेम ऑन करेंगे। उसके बाद मैं इसके अंदर नॉन स्टिक के बर्तन रखेंगे इसके ऊपर एक। आप चाहे तो इसको कढ़ाई में या दूसरे बर्तन में बना सकते हैं। हम नॉन स्टिक की कढ़ाई के अंदर मैं बना रहा हूँ। इसके अंदर मैं ऑयल यूज़ करूँगा, रिफाइंड ऑयल। आप चाहे तो कोई भी ऑलिव ऑयल यूज़ कर सकते हैं, सरसों ऑयल कर सकते हैं, या इसको आप देसी घी में बना सकते हैं। मैं इसके अंदर रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसे ही मेरा ऑयल गर्म हो जाएगा, इसके बाद मैं इसके अंदर थोड़ा सा जीरा डालूँगा, 1 टेबल स्पून के करीब। ऑयल को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है, अच्छे से खुला लेना है, ताकि हमारा जो मिर्ची है और जीरा है वो कच्चा ना रहे। जो जीरा हम डालेंगे इसके अंदर वो हमें हल्का गोल्डन ब्राउन करना है। तो फिर ये देखिए, हमारा जो ऑयल है वो अच्छे से गर्म हो चुका है। इसके बाद मैं इसके अंदर 1 टेबल स्पून जीरा ऐड करूँगा। बस भरी कौन सा त्यौहार बीच में बंद कर दी मैं। इसको मैं हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन कर लूँगा। उसके बाद में हमने जो हरी मिर्ची कट करके रखी हुई है वो भी मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगा। ये बोलियो ना 2-3 मिनट तुम। इसके बाद फ्रेंड्स, मैं जो प्याज कट करके प्याज इसके ऐड कर देता हूँ और उसको अच्छे से मिक्स कर लेता हूँ। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको पकाएंगे, ताकि इसमें कोई कच्चापन ना रहे, अच्छे से पक जाए। उसके बाद हम इसके अंदर आगे का प्रोसेस करेंगे। पहले इसको हम प्याज को अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लेते हैं। लगभग 2-3 मिनट के अंदर हमारे ये हल्के हल्के गोल्डन ब्राउन के हो जाएंगे। इसके बाद हम इसके अंदर थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, जिससे कि है प्याज हमारे थोड़ा जल्दी से ही पक जाते हैं। फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छी हमारी ये रेसिपी बनने वाली है। इस रेसिपी को हम बिल्कुल लो मीडियम पे हम इसको फ्लेम पे पकाएंगे, ताकि इसमें अच्छे से इसका पक जाए, वो कच्चापन ना रहे इसमें। तो फ्रेंड्स, इसके बाद मैं इसके अंदर 1 टेबल स्पून नमक ऐड करूँगा, जिससे कि प्याज हमारे अच्छे से इसके अंदर पक जाएंगे। 1 टेबल स्पून मैं इसके अंदर नमक डाल रहा हूँ। आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग इसके अंदर डाल ज़्यादा या कम कर सकते हैं। उसको मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगा। नमक को अच्छे से फ्रेंड्स हम मिला देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स, हम इसको अच्छे से मिलाने के बाद में जो हमने भिंडी कट करके रखी हुई है वो भिंडी भी इसके अंदर हम फ्राई करेंगे। तो पहले इसको हम अच्छे से मिला लेते हैं। प्याज जो हमने लिया उसको गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको अच्छे से मिलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे, ताकि हमारे जो प्याज है वो अच्छे से मिक्स होकर गोल्डन ब्राउन हो जाए। तो फ्रेंड्स, इसके बाद में जो हमने भिंडी कट करके रखी है वो भिंडी भी इसके अंदर हम डाल देंगे, और इसको भी अच्छे से हम इसके अंदर मिला लेंगे। हल्के हल्के इसको फ्राई करेंगे हम। जो मसाले हैं इसके बाद में हम इसके बाद में डालेंगे। पहले हम इसको भिंडी को अच्छे से फ्राई करेंगे, इस प्याज के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ताकि ये भी अच्छे से पक जाए।
इसमें कोई कच्चापन ना रहे। तो फ्रेंड्स काफ़ी अच्छी हमारी ये भिंडी मसाला बनने वाली है। आप इसको वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। काफ़ी बेहतरीन हमारी ये भिंडी मसाला है। ये देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसको मैं 2-3 मिनट के लिए छोड़ देता हूँ ताकि ये अच्छे से ये पक जाए। तो फ्रेंड्स इसके बाद में जो हमने हल्दी पाउडर लिया है, ½ टेबल स्पून इसके अंदर मैं हल्दी पाउडर डालूँगा। इसके बाद मैं इसके अंदर 2 टेबल स्पून धनिया पाउडर और 1 टेबल स्पून मैं इसके अंदर रेड चिली पाउडर डालूँगा। पानी का इस्तेमाल फ्रेंड्स इसके अंदर हम बिल्कुल भी नहीं करेंगे। पानी से ये क्या भिंडी हमारी ख़राब हो जाती है। तो इसको हम जो मसाले हमने ऐड किए हैं उसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। कभी भी आप इसमें भूल भी के पानी मत डालें। पानी से क्या होता है कि भिंडी ख़राब हो जाती है, इसकी जो सब्ज़ी है वो अच्छी नहीं बनती है। ये बिल्कुल तेल में ही फ्राई होती है और उसके बाद ही मसाला उसमें इसमें हो जाते हैं मसाले अच्छे से, तब काफ़ी अच्छी पक जाती है। तो फ्रेंड्स मैंने इसके सारे मसाले ऐड कर दिए हैं। इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लेता हूँ। काफ़ी डिलीशियस हमारी रेसिपी बनी तैयार हो रही है, भिंडी मसाला। तो फ्रेंड्स इसको चेक करते हैं। देखिए ये देखिए लगभग हमारी जो भिंडी मसाला है वो तैयार हो चुकी है। इसको हम एक बार चेक कर लेते हैं। अच्छे से मैंने इसको फिर दोबारा से मिक्स कर दिया है। हमें इसको बीच में चेक करते रहना है ताकि हमारी जो भिंडी है वो नीचे चिपके ना और जले ना। तो हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और मैं इसको दूसरे बर्तन में सर्व कर लेता हूँ। फ्रेंड्स अगर सर्व कर लेता हूँ उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। बहुत ही स्वादिष्ट हमारी ये रेसिपी तैयार हुई है बनकर। इसको ज़रूर इस तरीके से एक बार बना के आप खाएँ और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो कमेंट करके अच्छा लिखें, गुड लिखें, लाइक लिखें। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने इसको दूसरे बर्तन में सर्व कर लिया है। इसके ऊपर मैं जो हरे धनिया की पत्तियां हैं वो इसके अंदर मैं थोड़ा गार्निश के लिए इसके ऊपर डाल देता हूँ। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब के साथ में जो बेल आइकन का बटन है उसको भी दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और फ्रेंड्स जो इस चैनल को देख रहे हैं, सब्सक्राइबर जो नए हैं जिन्होंने मेरा भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। कुमार किचन, धन्यवाद, बाय बाय, सी यू।